Madam Madhavi Puri, in 2015, you had invested into this very FPI that you now claim that you have no idea about the ultimate ownership. In 2018, you had personally corresponded with this particular fund on your own, in your own personal capacity. When the inquiry report started in 23-24, should you not have disclosed this? Should you not have recused yourself? नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा। अडानी हिंडनबर्ग केस में जैसे ही नए खुलासे हुए, उसमें सेबी की चेयरपर्सन माधवी पुरी बुच भी फंसती नजर आ गई हैं। और ऐसे में एक बार फिर से बंगाल की शेरनी के नाम से मशहूर टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा ने जबरदस्त खुलासे किए हैं। उन्होंने वीडियो जारी करते हुए माधवी पुरी बुच को एक्सपोज किया है। एक के बाद एक कई ताबड़तोड़ खुलासे और पूरे टाइमलाइन को उन्होंने समझाने की कोशिश की है। उनका यह वीडियो 2 मिनट 2.5 मिनट का है, जिसे आपको अभी जान लेना चाहिए। फिर इन्होंने जो और भी ज्यादा खुलासे किए हैं, बिल्कुल ही बुलेट पॉइंट में हम आपको अभी बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले महुआ मोइत्रा के इस ट्वीट को देखिए, फिर तुरंत हम वीडियो भी आपको दिखाते हैं। इन्होंने लिखा है कि सम पर्टिनेंट फैक्ट्स अबाउट चेयरपर्सन सेबी'स इन्वेस्टमेंट इन अ मल्टी टायर ओपेक फंड टू प्रिवेंट ट्रांसपेरेंसी, सी नीड्स टू रिजाइन नाउ। इन्होंने कहा है कि कुछ खास महत्वपूर्ण तथ्य हम सेबी चेयरपर्सन माधवी पुरी बुच के बारे में बता रहे हैं, उनके इन्वेस्टमेंट के बारे में बता रहे हैं कि कैसे वो ट्रांसपेरेंसी को खत्म करते हुए जहां इन्वेस्ट किए हैं, अब उनका भांडा फूटा है, ऐसे में अब उन्हें रिजाइन कर लेना चाहिए। जरा इस वीडियो को आप देख लीजिए, फिर हम आगे पूरी रिपोर्ट महुआ मोइत्रा के हवाले से ही आपके सामने रखते हैं, देखिए जरा। हेलो, दिस इज महुआ मोइत्रा, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट लोकसभा। आई एम हियर टू पॉइंट आउट अ फ्यू इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट द रिसेंट हिंडनबर्ग एक्सपोजे इनटू माधवी पुरी बुच इज रोल इन सेबी। In 2015, Madhavi Puri and her husband Dhaval Buch jointly invested into a fund which was used by Vinod Adani, the older brother of Gautam Adani, to round trip funds into India. In February 2017, Madhavi Puri transferred these assets of the fund from a joint account into that of her husband Dhaval Buch. In March 2017, Madhavi Puri became a whole-time member of the SEBI. In April 2019, the US firm Blackstone gained approval from the SEBI for the first ever real estate investment trust REIT into India. In July 2019, as a quid pro quo, Madhavi's husband Dhaval Buch was appointed as a senior advisor on a fat salary to Blackstone. In March of 2022, Madhavi Puri was appointed as chairperson of SEBI. Apparently, according to market rumors, Sudhir Mankar, who was the first cousin of Dhaval Buch and who had served as Chief Secretary of Gujarat under Prime Minister Modi when he was Chief Minister of Gujarat, played a pivotal role in the appointment. In 23-24, when the Supreme Court ordered SEBI for a report into the Adani scandal, the SEBI, under the chairpersonship of Madhavi Puri, came back and said that they had drawn a blank, that it was a chicken and egg situation, and they were unable to tell the ultimate owners of the FPI. Now, two questions. Madam Madhavi Puri, in 2015, you had invested into this very FPI that you now claim that you have no idea about the ultimate ownership. In 2018, you had personally corresponded with this particular fund on your own, in your own personal capacity. When the inquiry report started in 23-24, should you not have disclosed this? Should you not have recused yourself? And how could you possibly say that you know nothing about this fund? How can the SEBI summon an overseas fund, Hindenburg, when it is completely ignoring the role of the FPIs? These are very important questions. We demand the immediate resignation of Madhavi Puri Buch as chairperson of SEBI, and we demand that the Supreme Court reopen an investigation into this, and the Supreme Court appoint an SIT to look into this with no delay. Thank you. दरअसल महुआ मोइत्रा सेबी चीफ से इसलिए भी भिड़ पड़ी हैं क्योंकि महुआ मोइत्रा ने कहा है कि अगर अभी आप अपने आप को निर्दोष निष्पक्ष बताने की कोशिश कर रहे हो और फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स शेयर करने की भी बात कर रहे हो, तो उस वक्त क्यों नहीं किया
जब आप सेबी की चीफ बन रही थी और आपके ऐसे तार जुड़े हुए थे गौतम अडानी से डायरेक्टली इनडायरेक्टली, और आपके पति के बिजनेस डील को आपने प्रमोट करने की कोशिश की सेबी चीफ रहते हुए, यह सब कुछ जो है सबने देखा है। तो पूरी तरीके से इस वक्त भांडा फूटा है। हम आपको उनके टाइमलाइन को और भी अच्छे से समझाते हैं, जरा देखिए अपने स्क्रीन पर। इसमें वो बता रही हैं कि सेबी चेयरपर्सन के अडानी के लिंक कैसे कैसे हैं, कैसे उनके एक्शंस हुए हैं, उनके बारे में उन्होंने टाइमलाइन के हिसाब से बताया है। तो सबसे पहले जून 2015 में देखिए क्या हुआ। माधवीपुरी बुच ने आईपीई प्लस ऑफशोर फंड में निवेश किया जो अडानी संस्थाओं में निवेश करता है। फंड के संस्थापक और सीआईओ अनिल आहूजा थे जो जून 2017 तक अडानी एंटरप्राइजेज के निदेशक थे। ये आप पहला कनेक्शन माधवीपुरी बुच का यहां समझ रहे हैं। मार्च 2017 में क्या हुआ, इन्होंने अपने एसेट्स जो ज्वाइंट तौर पे थे, दोनों पति पत्नी के नाम पर थे, उसे सीधे अपने पति के नाम पर इन्होंने ट्रांसफर कर दिया। अब ताकि इनके जो अपॉइंटमेंट सेबी में होने वाले थे उसमें वो बच सकें। फिर 2017 के ही अप्रैल में बताया जा रहा है कि ये सेबी बोर्ड को ज्वाइन करती हैं। फरवरी 2018 में जो ये फंड स्टेक वैल्यू है वो देखिए कितना पहुंच जाता है, जिसमें 872,765.18 US डॉलर बताया जा रहा है। यहीं पर अप्रैल 2019 में आप देखिए, यही टाइमलाइन है कि ब्लैकस्टोन गेट्स अप्रूवल फॉर इंडिया फर्स्ट एवर REIT। ब्लैकस्टोन जिसके बारे में इस वक्त सबसे अधिक चर्चा है, कैसे माधवीपुरी बुच इनकी वकालत करती फिर रही थी, उसको लेकर हमने आपको जानकारी यह दी थी कि सेबी में बुच के कार्यकाल के दौरान उनके पति धवल बुच को ब्लैकस्टोन में सीनियर एडवाइजर नियुक्त किया गया था और ब्लैकस्टोन रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट REIT की एक बड़ी इन्वेस्टर भी है। हिंडनबर्ग का आरोप है कि बुच की लीडरशिप में सेबी ने कई ऐसे रेगुलेटरी बदलाव को पास किए जिससे REIT को फायदा हुआ। इन बदलावों की टाइमिंग और नेचर को ब्लैकस्टोन को होने वाले फायदों से जोड़कर देखें तो साफ तौर पर यहां जो हितों के टकराव के सिचुएशंस साफ नजर आ जाते हैं। वहीं यहां यह भी कहा जा रहा है कि इंडस्ट्री के कॉन्फ्रेंस के दौरान सेबी की चेयरपर्सन ने REITs को भविष्य का फेवरेट प्रोडक्ट भी बताया है। साथ ही निवेशकों को इस प्रोडक्ट को पॉजिटिव तरीके से देखने का निवेदन भी किया था। हिंडनबर्ग ने आरोप लगाया है कि बुच ने ये बातें बताते हुए कभी भी ब्लैकस्टोन का जिक्र नहीं किया जिसे इसका फायदा हो रहा था और जिसके एडवाइजर उनके पति थे। ब्लैकस्टोन की वकालत करने का इन्होंने जबरदस्त तरीका निकाल रखा था, वो REIT को प्रमोट कर रही थी। तो यहाँ पर सीधे तौर पर जब वो REIT को भविष्य बता रही हैं, जिससे ब्लैकस्टोन सीधे तौर पर जुड़ा हुआ है और उनके पति इस ब्लैकस्टोन में सीनियर एडवाइजर बने फिर रहे हैं, तो इस टाइमलाइन ने भी सबको चौंकाया है कि कितना बड़ा खेल माधवीपुरी बुच करती आ रही है। इसको लेकर हिंडनबर्ग ने भांडा फोड़ा, अब महुआ मोइत्रा ने इसे आगे बढ़ाना शुरू किया है, पूरे खुलासे को यहां दिखाना शुरू कर दिया है। अब जो आप सिचुएशन देखेंगे कि हस्बैंड धवल बुच की जो बात हो रही है वो कैसे सीनियर एडवाइजर के तौर पर यहां पर ब्लैकस्टोन में ज्वाइन करते हैं, जिसके बारे में अभी हमने आपको डिटेल भी दिया। मार्च 2022 में क्या हुआ, जो माधवीपुरी बुच हैं वो सेबी की चेयरपर्सन बन जाती हैं, रिप्लेस्ड अजय त्यागी द सुपरस्टार रेगुलेटर हु टुक ऑन बिग कॉर्पोरेट्स। अजय त्यागी के बारे में कह रही हैं कि उन्हें जो है अच्छे कामों के लिए जाना गया, लेकिन जैसे ही माधवीपुरी बुच ने मोर्चा संभाला कितना बड़ा खेल होता गया, यह आप बेहतर समझ रहे हैं। देखिए कहा जा रहा है 2023-24 में क्या हुआ कि सुप्रीम कोर्ट अप्रूव्स कमिटी टू इन्वेस्टिगेट अडानी, कमिटी एक्सेप्ट्स चेयरमैन रिकमेंडेशंस एंड इन्फॉर्म्स सुप्रीम कोर्ट इट इज अनेबल टू गेट डिटेल ऑफ FPI होल्डर्स ऑफ ऑफशोर फंड्स इन्वेस्टिंग इनटू अडानी ग्रुप। तो 2023-24 में हुआ यह था कि सुप्रीम कोर्ट ने एक एक्सपर्ट कमिटी बनाई थी जो गौतम अडानी के मामले की जांच करती। इसके बाद सेबी के जांच के आधार पर, उनके सलाह के आधार पर उस एक्सपर्ट कमिटी ने कहा
कि हमें कोई भी ट्रेल समझ में नहीं आ रहा है, कोई भी एफपीआई का मामला अडानी से जुड़ा हुआ हमें पता नहीं चल पा रहा है, क्योंकि वो पता चलता भी कैसे। अगर इसका खुलासा होता तो सेबी की जो चेयरपर्सन है माधवी पुरी बुच, वो भी फंस सकती थी। इस वजह से यहाँ पर कोई खुलासा ही नहीं हुआ और अडानी साहब बड़े मौज से फिर से अपने बिजनेस को खड़ा कर रहे हैं और सरकार के आशीर्वाद से फल फूल रहे हैं। बाकी उनके कंपटीशन में खड़ी कंपनियां वो अपनी अंतिम सांसें ही गिनती नजर आती हैं। तो इस तरीके के पूरे खेल को समझना उतना भी कठिन नहीं है जितना बड़ा तमाशा हुआ है, जितने बड़े खेल हुए हैं, जितने डॉक्यूमेंट्स वायरल हो रहे हैं, वो सब क्लियरली कह रहे हैं कि गौतम अडानी और सेबी की चेयरपर्सन माधवीपुरी के बीच कहीं ना कहीं बहुत बड़ा बिजनेस कनेक्शन है और एक दूसरे को बचाने के लिए इन लोगों ने राजनीतिक और सैद्धांतिक संवैधानिक ताकतों का भरपूर प्रयोग भी करना शुरू कर दिया है। दरअसल सेबी की चेयरपर्सन माधवीपुरी बुच ने हिंडनबर्ग द्वारा लगाए गए आरोप या उनके खुलासे को बेबुनियाद करार देते हुए कहा है कि मेरा सब कुछ पब्लिक डोमेन में है, ट्रांसपेरेंट है, हमने कोई भी गड़बड़ी नहीं की है। तो यही खुलासे करने के लिए वो खुद अपने सारे डिटेल्स देने के लिए भी अगर तैयार हैं तो महुआ मोइत्रा ने पूछा है कि ये डिटेल उस वक्त क्यों नहीं आया जब इतना बड़ा बवंडर मच रहा था, और उस वक्त जब आपके इतने टाइमलाइन पे कारनामे दिखाई पड़ रहे हैं तब वो खुलासे क्यों नहीं हुए थे। वो पूछती हैं कि सेबी ने सुप्रीम कोर्ट को यह बताया है कि अंतिम जो मालिक है एफपीआई का, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट जिसे कहते हैं, जिसका सोर्स और छोर पता नहीं चल पाता है, वो जो अंतिम मालिक है इसका खुलासा करने की आवश्यकता अस्तित्वहीन है, सेबी ने सुप्रीम कोर्ट से फिर क्यों कहा था। खैर, पारदर्शी चेयरपर्सन जो अब हर बात का खुलासा करने में प्रसन्न हो रही हैं, क्या वह तब ऐसा नहीं करना चाहती थी? वह विवरण सौंपने के लिए किसी पंजीकृत एफपीआई को नहीं बल्कि किसी विदेशी फंड को बुलाती हैं, यह बिल्कुल बहुत बड़ा मजाक है। उन्होंने कहा है कि रजिस्टर्ड एफपीआई के बदले ये वैसे विदेशी फंड को पसंद कर रही हैं जिसका कोई और छोर पता नहीं चल पाता है। ठीक यही तो आरोप गौतम अडानी को लेकर है जो राहुल गांधी पूछते थे 20,000 करोड़ रुपए किसके हैं, जो एफपीआई के जरिए भारत में स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट किए गए हैं वो अडानी के शेल कंपनी के जरिए आए हैं, उसका असली मालिक कौन है, यह सब कुछ सामने आना चाहिए। राहुल गांधी के इतना बोलने पर उनकी सांसदी छीनने की पूरी कोशिश कर ली गई, अपनी ताकत का प्रयोग गौतम अडानी ने कर लिया। और यहाँ पर अब महुआ मोइत्रा सीधे सीधे माधवीपुरी बुच से भिड़ गई हैं और उन पर ताबड़तोड़ खुलासे करने लगी हैं। ऐसे में हिंडनबर्ग ने जब भी खुलासा किया है महुआ मोइत्रा ने और भी डिटेल जानकारियां देनी शुरू कर दी हैं। तो देखिए इस मामले में आगे होता क्या है, लेकिन महुआ मोइत्रा और माधवीपुरी बुच के बीच आपको यह जंग अभी और आगे तक देखने को मिलेगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।